हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज जो मैं आप लोगों को एक टिप दे रही हूँ, हेल्थ टिप, वो कुछ इस तरह से है। जिन लोगों को रात को सोते समय खर्राटे आते हैं और जो उनके पास में सो रहे होते हैं उनको नींद डिस्टर्ब होती है, तो आज उन लोगों के लिए छोटी सी एक्सरसाइज है। तो जब आप बिस्तर पे सोने के लिए जाते हैं तो आपको एक छोटा सा काम करना है। तो वो काम क्या है? अपनी जीभ को मुंह के चारों तरफ ऐसे ऐसे क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज 36 टाइम अगर आप इस तरीके से करते हैं तो दोस्तों मानना धीरे धीरे आपकी खर्राटे जो आने वाली जो परिस्थिति है, जो स्थिति है, वो खत्म हो जाएगी और आप आराम से साउंड स्लीप सो पाएंगे और आपके जो साथ सो रहे हैं उनको भी अच्छी नींद आएगी। स्वस्थ रहें, मस्त रहें और एंजॉय करें। थैंक यू सो मच।